एक गाना देख के अगर किसी का बच्चा खाना खा रहा है, सो बी इट। कौन सा गाना? आज की रात। I can't tell you the number of mothers that have called me up and said, my child will eat food only if he hears आज की रात। Because वो छोटे बच्चे अपने डायपर में ऐसे मिल रहे होते हैं। मुझे उन मम्मियों की फिक्र हो रही है अब। देखो मम्मियों को कंसर्न है कि बच्चा खाना खा रहा है कि नहीं, ठीक है, प्रायोरिटीज होती है। खाना तो खा रहा है, ठीक है, पर तो 1-8 साल की उम्र में उसको कौन से लिरिक्स समझ में आएंगे?